ओहो। ओके चलो यहाँ पर देखो। ओ ये तो हर्ष है। अरे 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 यहाँ पर सबका हेल्प करना पड़ेगा। ये देखो हर्ष उठ जाओ। वाओ ये देखो। चलो चलो। वाह। ओ नो इधर देखो। ये क्या है? एलिफेंट। अरे वाह इसको भी छोड़ते हैं। जाओ जाओ जल्दी जाओ। हे ओ नो इधर रेबिट भी है। इसको भी छोड़ते हैं। चलो रेबिट। वाह चलो जल्दी चलो। एलिफेंट कहाँ गया तुम? अरे नो क्रेन ने छोड़ दिया। मेरा कार को उठाना चाहता है क्रेन। अरे तुम उठो पहले। यहाँ पर रुको। इधर जाओ जल्दी जाओ जल्दी हट जाओ हट जाओ। यहाँ पर एलिफेंट को भी हटा देते हैं। यहाँ से इधर जाओ। ओके वाह जाओ एलिफेंट जल्दी जाओ। ओ नो क्रेन। चलो क्रेन से हम इस कार को उठाएंगे। जल्दी क्रेन लगाओ यहाँ पर। अरे अरे वाह और उठाओ इसको। ओहो वाह गाइस ये देखो उठा दिया। अब छोड़ो क्रेन जल्दी छोड़ो इसको। और यहाँ पर क्या? वाह इतना बड़ा क्या मिल रहा है यहाँ पर। गाइस आप लोग इस चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को लाइक करो। हम इसको उठा के आपको दिखाएंगे। ओके इस रोड के ऊपर हम इस गाड़ी को छोड़ेंगे। यहाँ से उठाते हैं पहले। वाह इतना बड़ा डंपर ट्रक। ओके वाइट कलर। और इसको हम वहाँ पर रखेंगे और पुम करेंगे। पुम। ओ नो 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 यहाँ ट्रेन आके धक्का मार गया। ओह वाह धक्का हो गया। ये देखो। ओके और इसको हम पुम। ओह नो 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 गिर गया। तो कोई बात नहीं। ये देखो सब कुछ ठीक ठाक है। उसके बाद ये देखो। वाह ये क्या है? हल्क। ओके इसको ऐसे करते हैं। वाह और इधर देखते हैं। ओह ओह इसको भी ऐसे वहाँ पर रखते हैं। और नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं ब्लू कलर में। ओह केप्टी। और ये कौन है? हे हेलो कौन हो तुम? उठ जाओ ढाक है क्या? ओरे बाबा रे ये तो डांस करेगा। वाह ये देखो। और यहाँ पर देखो हमारा ट्रेन जा रहा है। जाओ बहुत बढ़िया थैंक यू ट्रेन। ओ ये क्या है? अरे व्हील्स लग रहा है। किसी गाड़ी हो सकता है किसी गाड़ी का। तुम हट जाओ यहाँ रुको। और अभी हम इसको उठाते हैं। होय होय अरे अरे नहीं उठ रहा है। वाह ये तो ट्रक है गाइस। किसने मिट्टी के अंदर गाड़ दिया था। चलो इसको मैंने उठा दिया। बहुत बढ़िया। अब यहाँ पर रुको। यहाँ पर देखो इतना सारा व्हीकल हमें आज मिला है। और यहाँ पर ट्रेन देखो। इसको उठाओ भाई। यहाँ रुक जा। तू क्या कर रहा है? ओ नो ये कौन सा ब्रिज है? ओ नो यहाँ पर मेरा बाइक को किसने तोड़ दिया? कौन है ये सब तोड़ रहा है? हाल को बुलाना पड़ेगा। चलो पहले मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। ओके इसको भी स्टार्टिंग देखो गाइस। इसको यहाँ पर लगाना है। पुम। अरे अरे नहीं लग रहा है। और इसको हमें यहाँ पर ठुम। वाह हो गया। हम ये कौन है? हे क्या? वाह इसके अंदर बहुत सारे सामान घुस जाएगा। ये देखो जेसीबी अब यहाँ पर हमारा इस ट्रक को लोड करेगा। जल्दी करो। वाह थैंक यू जेसीबी। अरे तुमने मिट्टी नहीं दिया मैं थैंक यू बोल दिया। पहले दो। ओके थैंक यू। अब तुम्हें थैंक यू कहने का जरूरत है। ओके अब चलो। वाह ओ नो अरे इधर तो हमारा ये मिक्सर ट्रक है। ओ हे तोर को क्या हो गया? ये देखो इसको अभी हम पुम। अरे ओह हो गया। और यहाँ पर हमारा ट्रक देखो। इसको अभी हेल्प करना पड़ेगा। उठ जा। हे थेनोस बहुत बढ़िया। थोर और थेनोस बहुत बढ़िया लगता है। ये देखो वाह थैंक यू डांस करने के लिए। अरे अरे गिर गया। क्या हुआ भाई? और इधर देखो बेबी। वाह बेबी को बहुत गर्मी लग रहा है। इस पंखा को इधर करते हैं। वाह ये तो आर्मी बनना चाहता है। ओ नो अरे इधर तो हमारा साइकिल है। क्या हो गया? वाह इतना बढ़िया मैन साइकिल लेके। ओ नो रुको रुको रुको। ये भी गिर गया।